आइए दोस्तों, राजस्थान पुलिस एग्जाम 2022 का क्वेश्चन की तरफ थोड़ा सा ध्यान जोड़ते हैं। आपका एनालॉजी का क्वेश्चन है, विद्यार्थी का संबंध जिस प्रकार से शिक्षक से है, अर्थात विद्यार्थी क्या होता है और एक टीचर क्या होता है, अर्थात पढ़ने वाला विद्यार्थी और पढ़ाने वाला शिक्षक। तो टीचर और स्टूडेंट का जो आपस में रिलेशन है, संबंध है, कोई संबंध इसके अंदर है। इन चारों विकल्पों में से अपने को देखना है। कप्तान और खिलाड़ी, कप्तान खिलाड़ियों को नहीं सिखाता, खिलाड़ियों में से एक कप्तान होता, तो ये तो हमारा नहीं बैठ रहा। पशु और प्रशिक्षक, ये भी हमारा नहीं बैठ रहा। पशु अलग है, प्रशिक्षक अलग है, तो सिखाने वाला अलग होता है। व्यायामशाला और उस्ताद का मतलब व्यायामशाला के अंदर जो सिखाने वाला होता है वो कौन होता है? उस्ताद होता है। बीमारी और चिकित्सक, ये नहीं होता। आंसर क्या हो जाएगा आपका? सी प्रॉपर रूप से आंसर हो जाएगा दोस्तों।